तो चलिए शुरू करते हैं। आज का ट्रिप है हमारा पतरातू डैम। वो लोग यहीं से मुझे पिकअप करने वाले थे। इनको आना था 12 बजे और ये आए 1:05 में, अपने निर्धारित समय से पूरे 1 घंटे 5 मिनट लेट। खैर, स्कॉर्पियो में इंटर करते ही मैं अपने आगे वाले सीट में जाकर बैठ जाता हूँ और हम लोग सफ़र का आनंद और मज़ा कुछ इस प्रकार लेते हैं। और अभी तो रुको, आगे देखो। खातिर गाड़ी हीरो होंडा खोजेली। हम लोग आगे बढ़े ही थे कि रास्ते में हमें दिखे कुछ बहुत ही खतरनाक जंगली जानवर। आप भी देखिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग देखिए कितनी मज़ेदार चीज़ें हुई हमारे साथ इस टूर में। थैंक यू, धन्यवाद।